हेलो मिस्टर बसारत जी, प्लीज पिक अप द कॉल। बसारत जी, आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, प्लीज पिक अप द कॉल। बसारत जी, आपका फ़ोन कब से बज रहा है, जल्दी से जल्दी अपना फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, अन्यथा आपका फ़ोन कट जाएगा कुछ ही देरी में, कुछ ही पलों में, कुछ ही समय में आपका फ़ोन कट जाएगा। प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, प्लीज़ पिक अप द कॉल। प्लीज़ पिक अप द कॉल बसारत जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल।